Oswald. The Sniffles. ये लो खाओ बीनी। कुरकुरा चुरमुरा सीरियल। हाँ, ये कैसी आवाज थी बीनी? ये तो हेनरी के चीखने की आवाज है ना? ये वाली तो बड़ी जबरदस्त चीख थी। आओ चले विनी, हेनरी को देख कर आते हैं। आ जाओ। ये क्या हेनरी? तुम तो बीमार हो। हाँ? बारिश में मैंने अपनी छतरी नहीं ली थी और पूरा भीग गया। अब मुझे हो गया है जोरदार आर्कटिक स्निफल्स। आर्कटिक स्निफल्स? अरे नहीं। कोई खास बात नहीं। फिर ठीक है। पर अच्छा नहीं लग रहा। अरे नहीं। जीते रहो। तुम्हें जरूरत है अच्छी नींद की। चलो तुम्हें सुला दूं। मुझे सोने का बिल्कुल मन नहीं है ऑसवर्ल्ड। पर तुम्हें इसकी जरूरत है। शुक्रिया दोस्त। क्या तुम्हारे लिए कुछ ले आऊं? जरूरत नहीं, सिर्फ एक अखबार ले आना। अभी लाया हेनरी। और गरम कोको अच्छा रहेगा। 2 मार्शमेलोज, ना कम ना ज्यादा। जरूर लाऊंगा। आओ चले विनी। हो देखो, बारिश होने वाली है। चलो जल्दी से कहीं छिप जाए। बाल बाल बचे। हाय बिंगो, जरा आज का बिग सिटी अखबार देना प्लीज। थैंक यू। जल्दी से बिग डाइनर पहुंच जाए तो अच्छा होगा। मैं भीगना नहीं चाहता। हेलो ऑसवाल्ड। हेलो वीनी। हाय मैडम बटरफ्लाई, मुझे एक मग गर्मा गर्म कोको चाहिए। 2 मार्शमेलोस के साथ, ना कम ना ज्यादा। ओह, हेनरी के लिए है ना? एक गरम कोको बस अभी लाई। 1, 2, ना कम ना ज्यादा। शुक्रिया मैडम बटरफ्लाई। बेचारे हेनरी को आर्कटिक स्निफल्स हुआ है। बेचारा हेनरियो, पता है, एक कटोरा सूप पीने से स्निफल्स जल्द ही दूर हो जाता है। मुझे नहीं मालूम था। 1 मिनट रुको। ये लो तुम, मछली का गरम सूप। हेनरी का मनपसंद है। बहुत बहुत शुक्रिया मैडम बटरफ्लाई। इसे पीकर हेनरी को अच्छा लगेगा। हाँ जरूर ऑसवाल्ड। गुड बाय दोस्तों। बाय मैडम बटरफ्लाई। आज का अखबार, 1 कप कोको और मछली का सूप। बहुत सारी चीजें हैं। ओह, शुक्रिया विनी। अब हेनरी के पास चलते हैं, ठीक है? ये क्या? दूसरे रास्ते से घर जाते हैं। हमें बारिश में भीगना नहीं है विनी।
हाय जॉनी। अरे हेलो ऑसवर्ल्ड, हेलो विनी। तुम्हारे पास तो बहुत सामान है। ये हेनरी के लिए है, उसे आर्कटिक स्निफल्स हुआ है। क्या सचमुच? जानते हो ऑसवर्ल्ड, बदन गर्म रखने से स्निफल्स बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। मुझे नहीं मालूम था। लो, ये टोपी और मफलर तुम हेनरी को दे देना। शुक्रिया जॉनी, शायद इससे हेनरी की तबीयत ठीक हो जाए। हाँ जरूर। गुड बाय। बाय जॉनी। ओके विनी, हेनरी के लिए आज का अखबार, एक कप कोको, मछली का सूप और गर्म मफलर ले चलें। उप्स, ओ ये क्या? फिर वही बारिश का बादल। हम शॉर्टकट से चलते हैं। फ्यू। क्या हाल है ऑसवर्ल्ड? कैसी हो विनी? हाय एग्बर्ट और लियो। भाई वाह, तुम्हारे पास तो ढेर सारा सामान है। हाँ हाँ, ढेर सारा। ये हेनरी के लिए है, उसकी तबीयत बहुत खराब है, उसे आर्कटिक स्निफल्स हुआ है। जानते हो, स्निफल्स का सबसे अच्छा इलाज है बहुत सारे साफ रुमालों से अपनी नाक की सफाई करना। मुझे नहीं पता था। ये साफ रुमालों से भरा डब्बा है, इसे हेनरी को दे देना। हाँ हाँ, कहना जल्दी ठीक हो जाएगा। शुक्रिया दोस्तों, इससे जरूर हेनरी की तबीयत ठीक हो जाएगी। जरूर। गुड लक। गुड बाय। बाय एग्बर्ट और लियो। ओके विनी, हेनरी के लिए आज का अखबार, एक कप कोको, मछली का सूप, ऊनी मफलर और साफ नरम रुमाल। ये क्या? चलो भागो विनी। जल्दी विनी, अंदर आओ। ऑसवर्ल्ड, विनी, आओ आओ। हाय एंडी, हम बारिश के बादल से बच रहे हैं। क्यों, कुछ चाहिए? हमारे पास जरूरत की सभी चीजें हैं। हेनरी को स्निफल्स हुआ है और ये सब उसके इलाज के लिए ही ले जा रहे हैं। रसीली कैंडी गोलियां हैं? कैंडी की गोलियों से स्निफल्स जल्दी भाग जाता है। मुझे नहीं मालूम था। अरे हाँ, तुम्हें चटपटी गोलियां चाहिए या खट्टी मीठी गोलियां या चॉकलेट गोलियां या फिर मीठी गोली? खट्टी मीठी गोली दे दो। खट्टी मीठी, बहुत बढ़िया। शुक्रिया एंडी, शायद इससे हेनरी को अच्छा लगेगा। क्यों नहीं, बाय बाय, फिर आना, पक्का आना। बाय एंडी। कोको 7 मार्शमेलो, सूप मछली का, ऊन का है मफलर और हैंकीज हैं 7। गोलियां दिखाएंगी कमाल, सब कुछ है साथ। चलो चलो चल दे, बादल ना भिगो दे। बारिश हो रही है विनी, भागो। आ जाओ। हेनरी, हम आ गए। ओह हेलो ऑसवर्ल्ड, क्या तुम अखबार ले आए? शुक्रिया विनी। क्या ये कोको मेरा है? शुक्रिया दोस्त। और 2 मार्शमेलोज। ना कम ना ज्यादा। हेनरी, तुम तो ठीक लग रहे हो दोस्त। जैसा तुमने कहा था ऑसवर्ल्ड, मुझे गहरी नींद की जरूरत थी। पर हम तुम्हारे लिए सूप और रुमाल और खट्टी मीठी गोली और मुझे लगता है तुम्हें बहुत बुरा आर्कटिक स्निफल्स हुआ है। चलो तुम्हें सुला दूं।
ये जरूर बारिश में भीगने से हुआ होगा। अच्छा, संभालो। मुझे सोने का बिल्कुल मन नहीं है। लेकिन तुम्हें सोना चाहिए। हाँ? अच्छा, और ये रहा सूप और कुछ रुमाल और खट्टी मीठी गोलियां। शुक्रिया हेनरी। अरे, मैं स्निफल्स का सही इलाज जानता हूँ। क्या? एक बड़ी प्लेट गर्मा गर्म समुद्री घास फूस। मैं अभी आया।